चुनावा लगा हुआ है। अरे वो नहीं तो इंतजार करी था कब बेचना है। अरे ससुर पुनवा लगाए दिखा। कहाँ गए हो पप्पा? कहाँ भाग गए यार? आंधी बन के आया हूँ, मेरा हौसला भी। बाप रे। कौन है तू? किधर से आया? तू बोल कहाँ आई गए हम? ये पाकिस्तान है, तू किधर से आया? हम इंडिया से। साला जासूस। अरे उधर है। बाप रे। अरे यार ये कैसा जासूस है, इधर उधर खास के भाग रहा है? हाँ जनाब, ये पता नहीं क्यों इधर उधर भाग रहा है। गोली मारो जनाब, नहीं तो बॉर्डर क्रॉस कर देगा। अरे किधर गया यार? किधर किधर जा रहा है? चल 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 चल। जनाब वहाँ कुछ हिल रहा है। देखो पकड़ो पकड़ो। ये है जनाब। मर। ये काफी परेशान कर। हिंदुस्तान जिंदाबाद। किधर गया? अरे जनाब सर फोड़ दिया। उधर है जनाब। तू सारा बुड्ढा पाकिस्तान में आके पाकिस्तानियों को मार रहा है? जितना तुम्हारे ये लोग नहीं है उतना हमारे यहाँ ईद में बकरे काट दिए जाते हैं। मर गए सार नहीं। कहाँ रही गवा यार पेंटा वाला बप्पो? जब से गायब भाई वही तक ना आए। रोज तो लौटी आवत रहे। अरे ये कहाँ ले जाए हो? अरे गए पाकिस्तान। कहाँ कराए? अरे भूनिया में क्या मिला?